नीलाचल का तैरता हुआ बगीचा, शाम का समय, गुलाबी और बैंगनी रंग के खेत नर्म सफेद बादलों के द्वीपों पर तैर रहे हैं। क्षितिज पर विशाल सुनहरा बाग चमक रहा है, जहां दादा सूरज धीरे धीरे विश्राम करने जा रहे हैं। नन्हा पीला बादल नींबू चिंतित होकर आसमान को देख रहा है। नींबू बादल अपनी छोटी सी पूंछ सिकोड़ते हुए, चंडी दीदी देखो ना, दादा सूरज की रोशनी धीरे धीरे कम हो रही है। आसमान का नीला रंग भी बदल रहा है और यह ठंडी हवा मुझे अच्छा नहीं लग रहा। चंडी गिलहरी अपने नन्हे उल्कापिंड वाले टेलीस्कोप से देखते हुए मुस्कुराती है। नींबू भाई घबराओ मत, ये प्रकृति का सबसे सुंदर नियम है। हर दिन के बाद रात आती है और हर रात के बाद नई सुबह। दादा सूरज को अब दूसरी दुनिया को रोशन करने जाना है। टूकन पक्षी हवा में मजेदार कलाबाजियां खाते हुए, और अगर अंधेरा ज्यादा हो गया तो मैं अपनी चमचमाती पूंछ से पूरे आसमान पर रंग बिरंगी पेंटिंग बना दूंगी। हा। नींबू हल्का सा मुस्कुराता है, लेकिन टूकी की हंसी में भी थोड़ी चिंता छुपी हुई है। तभी अचानक सर्र हवा असामान्य रूप से ठंडी हो जाती है। आसमान के दूर कोने से काली भारी अंधकार धुंध धीरे धीरे फैलने लगती है। जैसे जैसे नींबू अपना डर छुपाता है, धुंध और बड़ी होती जाती है। अंधकार धुंध गहरी और उदास आवाज में, अगर तुम सूरज को जाने नहीं देना चाहते तो अपने आंसुओं को भीतर ही बंद रखो। रोना कमजोरी है, अपने दिल को जमा दो और इस आसमान को भी हमेशा के लिए ठंडा कर दो। नींबू अपनी आंखों में आए आंसू रोकते हुए, नहीं, मैं नहीं रोऊंगा, मैं ग्रे नहीं बनूंगा। अगर मैं रोया तो सब सोचेंगे कि मैं कमजोर हूँ। नींबू के शब्दों के साथ ही अंधकार धुंध और घनी हो जाती है। आसमान का रंग और फीका पड़ने लगता है। दूर खड़ी चंडी चिंतित नजरों से नींबू को देखती है। नीलाचल का जमता हुआ आकाश पृष्ठभूमि। नीलाचल के तैरते द्वीपों के सुंदर गुलाबी और बैंगनी रंग अब एक मोटी गहरे भूरे कोहरे की चादर के नीचे फीके पड़ने लगे हैं। आम के आकार वाली लालटेनें और चमकते बाग बर्फ की पतली परत से ढक रहे हैं। टूकी की नियॉन उड़ान रेखाएं हवा में जमी हुई है। वो एक शाखा पर सिकुड़कर बैठी कांप रही है। टूकन कांपते हुए भी मजाक करने की कोशिश करती है। बर्फ मेरी सारी शानदार आसमानी पेंटिंग्स जम रही हैं। नींबू भाई, अगर आसमान इतना ठंडा हो गया तो मेरे मजेदार चुटकुले भी जम जाएंगे। ची नींबू बादल अपने भीतर उमड़ रही भाप को रोकते हुए, नहीं, मैं नहीं रोऊंगा टूकी दीदी। अगर मैं रोया तो मैं छोटा हो जाऊंगा। सब सोचेंगे कि मैं कमजोर हूँ। मुझे मजबूत दिखना होगा। जैसे जैसे नींबू अपनी भावनाओं को दबाता है, उसके शरीर से और घना ठंडा कोहरा निकलने लगता है। अचानक कोहरे के भीतर दो लाल आंखें चमकती हैं। अंधकार धुंध मुस्कुराता है और अपनी ठंडी लहरों से चंडी की फूली हुई पूंछ को बर्फ में जकड़ देता है। अंधकार धुंध धीमी चालाक हंसी के साथ, हाँ नींबू, अपनी उदासी को छुपाए रखो, उसे अपने दिल के सबसे गहरे कोने में बंद कर दो। जितना तुम सच से भागोगे उतनी ही मेरी ठंड बढ़ेगी और पूरा नीलाचल जम जाएगा। बारिश का सबक चंडी गिलहरी अपनी जमी हुई पूंछ हिलाने की कोशिश करते हुए, नींबू जरा मेरे टेलीस्कोप से ऊपर आसमान की ओर देखो। बताओ, जब बादलों के अंदर पानी बहुत भारी हो जाता है तब वे क्या करते हैं? नींबू हिचकिचाते हुए, वो बहुत काले हो जाते हैं और सब उनसे डरने लगते हैं। चंडी प्यार से मुस्कुराती है, नहीं नींबू, वे डरावने नहीं होते, वे बस भारी हो जाते हैं क्योंकि उनके पास देने के लिए बहुत कुछ होता है। वो आसमान की ओर इशारा करती है। चंडी, और जब वे बरसते हैं तो वे कमजोर नहीं बनते, वे अपना बोझ हल्का करते हैं और धरती को जीवन देते हैं। बारिश कमजोरी नहीं है नींबू, बारिश प्रकृति की ताकत है। धीरे से चंडी, ठीक वैसे ही आंसू भी दिल का बोझ हल्का करते हैं। मौसम बदलने लगा। चंडी की बात नींबू के दिल तक पहुंचती है। वो अपने दोस्तों को देखता है। टूकी ठंड से कांप रही है। चंडी की पूंछ बर्फ में फंसी हुई है। उसे एहसास होता है कि अपने डर को छुपाने से वो खुद ही नहीं बल्कि अपने दोस्तों को भी दुख पहुंचा रहा है। नींबू धीरे धीरे सिर झुकाकर, मुझे सच में बहुत डर लग रहा है चंडी दीदी, उसकी आवाज कांपती है। नींबू, मुझे दादा सूरज की बहुत याद आ रही है। जब वो चले जाते हैं तो मुझे लगता है कि मैं अकेला रह जाऊंगा। ये पहली बार है जब नींबू अपने दिल की बात जोर से कहता है। अचानक उसके भीतर जमी बर्फ पिघलने लगती है। उसके सुनहरे किनारों से हल्की गर्म भाप निकलती है। जैसे ही वो भाप चंडी तक पहुंचती है, उसकी पूंछ पर जमी बर्फ पिघल जाती है। आसपास का कोहरा भी धीरे धीरे पीछे हटने लगता है। टूकी खुशी से हवा में उछलते हुए, वाह नींबू भाई,
तुम्हारे सच में तो सूरज जैसी गर्माहट है। आसमान में पहली बार एक छोटी सी सुनहरी किरण चमकती है। अंधकार धुंध पीछे हटता है और उसकी लाल आंखें आश्चर्य से सिकुड़ जाती है। टूकी, देखो, कोहरा भाग रहा है। लगता है किसी ने ठंड के राजा का जादू तोड़ दिया। नींबू पहली बार हल्का महसूस करता है, लेकिन अंधकार धुंध पूरी तरह गया नहीं है। वो अभी भी दूर आसमान में मंडरा रहा है और अंतिम चुनौती अभी बाकी है। नीलाचल का मध्य आकाश, मुख्य वेदी, अंधकार धुंध अब एक विशाल घूमते हुए काले भंवर का रूप ले चुका है। बर्फीली हवाएं पूरे नीलाचल में गूंज रही हैं। टूकी और चंडी एक तैरते द्वीप के किनारे फंसे हुए हैं। चारों ओर नुकीली बर्फ जमी हुई है। ऊपर आसमान में नींबू पहले से कहीं बड़ा हो चुका है। उसका चमकीला पीला रंग अब गहरे धूसर बादल में बदल गया है, भारी और बारिश से भरा हुआ। अंधकार धुंध गरजती हवाओं के बीच हंसते हुए, हा हा हा, देखो खुद को नींबू, तुम कितने काले और बदसूरत लग रहे हो। अगर तुम बरस गए तो तुम्हारा अस्तित्व ही खत्म हो जाएगा। अपनी उदासी को छुपाए रखो और इस ठंडे अंधेरे को अपना घर बना लो। टूकी, टूकन डरी हुई आवाज में, नींबू भाई, मेरी सारी कलाबाजियां रुक गई है। मुझे कोई मजेदार बात भी याद नहीं आ रही। मुझे सचमुच बहुत डर लग रहा है। चंडी गिलहरी हिम्मत जुटाकर चिल्लाती है, नींबू, उसकी बात मत सुनो। भारी होना कोई गलती नहीं है। कभी कभी दिल इसलिए भारी होता है क्योंकि उसमें बहुत सारी भावनाएं होती हैं। नीलाचल को तुम्हारी बारिश की जरूरत है। ठंडा पसीना धूसर रंग को अपनाना। नींबू धीरे धीरे ऊपर उठता है और अंधकार धुंध के भंवर के ठीक केंद्र तक पहुंच जाता है। इस बार वो अपने आंसू रोकने की कोशिश नहीं करता। वो अपनी आंखें बंद करता है और अपने दिल की सच्चाई को स्वीकार कर लेता है। नींबू, आवाज पूरे आसमान में गूंजती है, हाँ, मैं उदास हूँ। उसकी आंखों से आंसू छलक पड़ते हैं। नींबू, मुझे दादा सूरज की याद आती है। मुझे डर लगता है कि रात में मैं अकेला रह जाऊंगा। उसकी आवाज कांपती है, लेकिन वो बोलता रहता है, नींबू, और मुझे रोना है। उसी क्षण उसके भीतर जमी सारी ठंड और तनाव टूट जाता है। कोई विस्फोट नहीं होता, कोई तूफान नहीं आता, बस एक शांत कोमल वर्षा शुरू हो जाती है। टिप टिप टिप, सुनहरी उपचार वर्षा। ये साधारण बारिश नहीं है। नींबू की हर बूंद सुनहरी रोशनी से चमक रही है। हवा में ताजे नींबू के फूलों जैसी मीठी खुशबू फैल जाती है। जहां भी ये बूंदें गिरती है, वहां की बर्फ तुरंत पिघलने लगती है। सूखे पौधे फिर से चमक उठते हैं और जमे हुए लालटेन दोबारा जगमगाने लगते हैं। सुनहरी बूंदें अंधकार धुंध से टकराती है। अचानक उसका काला शरीर कांपने लगता है। अंधकार धुंध घबराकर, नहीं, ये कैसी बारिश है। एक और सुनहरी बूंद उस पर गिरती है। अंधकार धुंध, यह मुझे चोट नहीं पहुंचा रही, बल्कि मेरे अंदर की ठंड को पिघला रही है। उसकी आवाज अब कमजोर पड़ने लगती है। अंधकार धुंध, मैं तो सिर्फ उन डर और दुखों से बना था जिन्हें छुपाया गया था। धीरे धीरे उसका काला कोहरा गुलने लगता है। अंधकार धुंध, जब भावनाएं स्वीकार कर ली जाती है, तब मेरे लिए कोई जगह नहीं बचती। और एक अंतिम सुनहरी चमक के साथ अंधकार धुंध पूरी तरह गायब हो जाता है। इंद्रधनुष, नीलाचल में फिर रोशनी, आसमान साफ हो जाता है। गहरे बैंगनी और सुनहरे शाम के रंग पूरे नीलाचल पर बिखर जाते हैं। जमी हुई बर्फ पिघल चुकी है। टूकी और चंडी आजाद होकर खुशी से ऊपर देखते हैं। नींबू अब थोड़ा छोटा दिखाई देता है, लेकिन उसका चेहरा पहले से कहीं अधिक शांत और हल्का है। उसके किनारों पर फिर से सुनहरी चमक लौट आई है। टूकी हवा में खुशी से कलाबाजी लगाते हुए, ये पी, मौसम फिर से सुंदर हो गया। वो आसमान में चमकीले नियॉन रंगों की लकीर बनाती है। टूकी, और देखो, नींबू भाई के आंसुओं ने तो पूरे नीलाचल को सोने जैसा चमका दिया। चंडी मुस्कुराते हुए, क्योंकि सच्ची भावनाएं छुपाने से नहीं, उन्हें स्वीकार करने से रोशनी फैलती है। नींबू पहली बार मुस्कुराता है। ऊपर दूर क्षितिज पर दादा सूरज की आखिरी सुनहरी किरण उसे छूती है, मानो कह रही हो, मैं कल फिर लौटूंगा। नीलाचल का शांत आसमान, सूर्यास्त का अंतिम क्षण, पृष्ठभूमि। नीलाचल का आकाश अब पूरी तरह साफ है। सुनहरे, एम्बर और गहरे इंडिगो रंग पूरे क्षितिज पर फैले हुए हैं। ठंडी अंधकार धुंध का कहीं नामो निशान नहीं है। क्षितिज पर दादा सूरज अपनी सबसे कोमल और प्रेम भरी मुस्कान के साथ चमक रहे हैं। उनकी अंतिम सुनहरी किरणें नींबू को धीरे धीरे आलिंगन में ले रही हैं। दादा सूरज, गहरी, शांत और ममतामयी आवाज में, बहुत सुंदर नींबू, आज तुमने केवल नीलाचल को नहीं बचाया, तुमने अपने दिल को भी आजाद किया है। नींबू ध्यान से सुनता है।
दादा सूरज, तुमने सीख लिया कि जब दिल भारी हो जाए तो उसे छुपाना नहीं चाहिए। कभी कभी बरस जाना ही सबसे बड़ी समझदारी होती है। नींबू धीरे से मुस्कुराता है, लेकिन उसकी आंखों में एक चमकता आंसू बाकी है। दादा सूरज, जब आप चले जाएंगे तो क्या अंधेरा फिर से लौट आएगा? वो थोड़ा रुकता है। नींबू, मुझे आपकी बहुत याद आएगी। दादा सूरज प्यार से मुस्कुराते हुए, नन्हे दोस्त, मैं कभी पूरी तरह नहीं जाता। वे अपनी एक किरण नींबू की ओर भेजते हैं। दादा सूरज, जरा अपने आप को ध्यान से देखो। वन सुनहरी याद का उपहार। उसी क्षण दादा सूरज धीरे धीरे क्षितिज के नीचे उतरने लगते हैं। उनकी अंतिम और सबसे कोमल किरणें नींबू के चारों ओर घूमती हैं। अचानक नींबू के किनारों पर सुनहरी रोशनी चमक उठती है। वो रोशनी धीरे धीरे स्थिर होकर एक अद्भुत चमकीली सुनहरी बॉर्डर में बदल जाती है। अब नींबू केवल एक साधारण बादल नहीं रहा, उसके चारों ओर एक ऐसी सुनहरी आभा है जो कभी फीकी नहीं पड़ेगी। चंडी आश्चर्य से उछलते हुए, वाह! उसकी आंखें चमक उठती है। चंडी, नींबू भाई, दादा सूरज ने अपनी सबसे प्यारी मुस्कान तुम्हें दे दी है। चंडी, अब तुम जहां भी जाओगे उनकी गर्माहट हमेशा तुम्हारे साथ रहेगी। टूकी खुशी से पंख फैलाकर आसमान में चक्कर लगाती है, और जब भी हम तुम्हारी इस सुनहरी चमक को देखेंगे। वो मुस्कुराती है। टूकी, हमें याद रहेगा कि प्यार कभी सच में दूर नहीं जाता। नींबू की समझ। नींबू अपने सुनहरे किनारों को देखता है। उसे पहली बार समझ आता है कि किसी को याद करना दुख की बात नहीं है। नींबू धीरे से, तो जब मुझे आपकी याद आएगी। वो आसमान की ओर देखता है। नींबू, मैं उदास हो सकता हूँ, रो भी सकता हूँ। उसके चेहरे पर शांत मुस्कान आती है। नींबू, और फिर आपकी यादों की गर्माहट मुझे फिर से मुस्कुराना सिखा देगी। दादा सूरज, बिल्कुल मेरे दोस्त। उनकी अंतिम किरण क्षितिज पर चमकती है। दादा सूरज, यादें अंधेरा नहीं लाती, यादें तो दिल में रोशनी जलाती है। और फिर दादा सूरज क्षितिज के पीछे ओझल हो जाते हैं। यादों की रोशनी। कोरस, जो चले गए वो छूटे नहीं, वो यादों में मुस्काते हैं, बनकर दिल की धड़कन अपनी हर पल साथ निभाते हैं। नींबू का आंचल चमक उठा, सोने की प्यारी लकीरों से ढलते सूरज ने प्यार सजाया। यादों की इन तस्वीरों से रोना कोई कमजोरी नहीं, दिल का बोझ बह जाना है। जब मन अपना भारी हो, किसी अपने से कह जाना है। आंसू जब मोती बनते हैं, नया सवेरा खिलता है। यादों की मीठी छांव तले हर बच्चा आगे बढ़ता है। रात आए तो क्या हुआ, कल फिर सूरज आएगा। जो प्यार मिला है अपनों से, वो कभी नहीं खो जाएगा। नीलाचल का शांत गगन अब सपनों में खो जाएगा। हमारा प्यारा नन्हा बादल सोने सा चमक जाएगा। स्वर ग्रैंड फिनाले। कैमरा धीरे धीरे ऊपर उठता है। पूरा नीलाचल तारों की चादर के नीचे चमक रहा है। बीच आसमान में नींबू अपनी सुनहरी बॉर्डर के साथ जगमगा रहा है। सभी मिलकर धीमे स्वर में गाते हैं, सो जाओ अब प्यारे दोस्तों, दिल में रखकर सूरज की मुस्कान। यादों की रोशनी संग आएगा एक नया विहान।